हाय एवरीवन लिपुन आपण मान को लिपुन ओडिया टीवी चैनल को बहुत बहुत स्वागत करुच्ची। आज गोटे समस्त बहुत बड़ ऑफर रही। तो देखो आज जो ऑफर मुझे कहबी सेटा जदि आपण मैंने फ्रिज किनिबा चाहूँगी देखो प्रत्येक घरे निहाती भाव गोटे फ्रिज रहा दरकार कारण बहुत सारा जिनस न खराब हो पनीपरिया कतरू आइसक्रीम कतरू विभिन्न जिनस जी भी जहाँ रखापी चाहूँगी आजिकल फ्रिजटे न रही जिनस खराब तेणु फ्रिज रहा निहाती दरकार। जदि आपण घरे पुराना फ्रिज अच्छी ताको चेंज करी नुआ फ्रिज नियंतु जदि बार बार खराब होची ठीक अच्छे ना जदि फ्रिज ना आपण सस्तार फ्रिज किनीपारे कारण फ्लिपकार्ट रे ऑफर रे आपण मैंने किनीपारे मुझे आपको देखा फ्लिपकार्ट कौन ऑफर अच्छे देखो बस स्क्रीन रेकर्डिंग ऑन कर दूसरी। तो बर्तमान हूँ सुवर्ण सुजोग सस्तार आपण मैंने जिनसटी किणतु। तो देखो फ्लिपकार्ट रे जो ऑफर अच्छी देखो बिग फेस्टिव धमाका ऑफर एठी आपन को बहुत सारा जिनस तो सस्तार मिल ता सहित एचडीएफसी जदि क्रेडिट कार्ड अच्छी 10% अप टू डिस्काउंट तुरंत तापर भी जदि आपंकर फ्लिपकार्ट रे एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड अच्छी 7.5 रु 10% डिस्काउंट भी दूसरी ता सहित विभिन्न कार्ड उपर डिस्काउंट दूसरी विभिन्न प्रोडक्ट उपर। चलतु मुझे आपको गोटे चेक करके देखा केते सस्तार आपण मैंने जब गोटे फ्रिज किनिबा चाहूँगी केते सस्तार आपण मैंने किनीपारे। वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक अच्छी स्क्रीन ले लिंक अच्छी क्लिक कर किनीपारे ठीक अच्छे। तो बर्तमान मुझे सर्च करनौ फ्रिज तो फ्रिज गोटे सर्च कले देखो मिनिमम 15,000 टंकार फ्रिज आरंभ हो 15,790 15,490। तो ये फ्रिज को आपण मैंने देखो आउरी भी सस्तार फ्रिज अच्छी जोड़ा देखो 12,700 अच्छी देखो जो मानकर यूजेस कम फैमिली मेंबर्स कम अच्छी से 12,700 अच्छी फ्रिज आराम से यूज करें कौन सी प्रोब्लेम ना 8,000 वाला फ्रिजटा टी छोट होटा ऑर्डर करेंगे किंतु बाकी जो रहा 16,000 फ्रिज 17,000 फ्रिज आराम से डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलोजी अच्छी। तो आपण मैंने फ्रिज देख पारे बहुत बढ़िया फ्रिज अच्छी। तो फ्रिज रे आपण मैंने देख पारे ठीक अच्छे ये फ्रिज को जो जेकोसी कलर किणवे धरतु मुझे आपको देखा आपण मैंने धरतु गोटे फ्रिज किणवे धरतु यही फ्रिजटा किणवे ठीक अच्छे। तो ये भाव आसीगले तो आपण मैंने सैमसंग फ्रिज बहुत बढ़िया फ्रिज तो आपण मैंने देख पारे यार डिजाइन किपरि हिची तो बहुत बढ़िया डिजाइन ही चाहिए अलग कलर ये नहीं पारे देखो विभिन्न प्रकार कलर अच्छी ठीक अच्छे। तो बर्तमान मुझे आपको कहबी जे आप गोटे फ्रिज किनिया चाहूँगी ताल केते सस्तार किनीपारे धरतु मैं यही फ्रिजटा मुझे किनापी चाहूँगी ओके 5 स्टार किनापी धर बर्तमान 16,790 टंका मत देखा ठीक अच्छे 16,700 लगुच 5 स्टार रेटिंग अच्छी 5 स्टार रेफ्रिजरेटर जोड़ा बहुत बढ़िया जिनस। तो एठी आपन को एक्सचेंज मध्य दूसरी एक्सचेंज कले 4,930 टंका आपण मैंने पाइपर ठीक है। मो पिन कोड माने एक्सचेंज ऑफर ना कि आपण पिन कोड जो थी बहुत भल कथा ठीक अच्छे। जदि पिन कोड आपंकर देखो जदि आपंकर पुराना फ्रिज अच्छी बार बार खराब हो माने एत खर्च कले हिसाब ना देखो से आपण मैंने जब एक्सचेंज करदे आपन को एथुरु 4,930 कटिज 16,000 रु 4,930 कटिज आ 12,000 पाखापाखि र12,000 टंकार भी आउ आपण मैंने जदि कार्ड रु देबे एक्सिस बैंक कार्ड रु देबे कि कार्ड रु देबे आउरी मध्य किछि पैसा कटिज ठीक अच्छे। कटिगले ये देखो कौन कौन आपन को सुविधा पाइबे देखो गोटे वर्ष तो वारंटी पाइबे आ 20 वर्ष कंप्रेसर उपरे वारंटी पाइबे 20 वर्ष ठीक अच्छे। आ डोर स्टेप रे सर्विस आपन को मिलिबो आपन घर पाखर जाइए सर्विस आपन को मिलिबो। तो आपन जदि रेटिंग चेक करने पे चाहूँगी आपन मैंने देख पारे सबू परफॉर्मेंस 4.4 सबू 4 पॉइंट ऊपर रेटिंग अच्छी माने बहुत भल फ्रिज अच्छे आपन मैंने देख पारे बहुत भल फ्रिज अच्छी आप डिजाइनटा देखो बहुत बढ़िया अच्छी। जदि आप किनापी चाहूँगी ताले मो लिंक दे दीची आपण मैंने से जाइए शॉपिंग करें तो बहुत बढ़िया फ्रिज अच्छी। तो आपण मैंने चाहिए को EMI रे शॉपिंग करें बर्तमान धरतु बर्तमान मेरे को बाय ना ऊपर क्लिक करी धरतु ये तो ये नॉट डेलीवर्ड देखा कारण गोटे गोटे बर्तमान देखनी मो पिन कोड रे तो बर्तमान कौन प्रोब्लेम हो जना नहीं। तो आपण मैंने आपण पिन कोड रे थोड़े चेक करदे कौन फ्रिज देखा कौ फ्रिज देखनी कारण गोटे गोटे फ्रिज ही देखनी ठीक अच्छे। तो मुझे क्लिक करदे नॉट डेलीवर्ड देखा जहाँ भी आप जो ऑर्डर करेंगे आप EMI देकी भी को ऑर्डर करेंगे कौन सी प्रोब्लेम ना ठीक अच्छे। तो जो मैंने चाहूँगी ये फ्रिज किनापी तो निहाती भाव कमेंट सेक्शन में कमेंट मुझे करदेवी से क्लिक कर किनीपारे। तो बाकी आप जो गोटे फ्रिज किनापी चाहूँगी आप पाखापाखि 16,000-17,000 टंका निहाती आवश्यक ताठार जदि सस्तार किणवे मिनिमम 12,000 रु 13,000 टंका दरकार डिपेंड करुच्चे केते लिटर किनापी चाहूँगी जति लिटर किणवे से हिसाब से आपको पैसा अधिका लिटर अधिका पैसा देवे कम लिटर कम पैसा देवाक पड़ो।
तो जातु क्लिक करूँ आउ चेकआउट करूँ। थैंक यू। जय जगन्नाथ।